Good afternoon, ladies and gentlemen. Let's start today's session. So welcome to all who have joined, and let's hope actually some more members will join. So we'll keep admitting them, and they will participating in our session. So today actually we are going to just discuss how we can uncover the potential of shoe manufacturers and exporters, right? So there are some facts and there are some myths. So we are going to clear. I'm having some experience while working with shoe manufacturer and exporters. So I want to share with you all my experience and the learnings, right? And that can help you to improve, to automate, and to generate more revenue in your business. So myself, KP Singh, I'm founder, CEO of BorgERP.com. I'm co-founder at Leadify.com. Working as a consultant with some business houses, IT and business automation segment. I'm serving as a current vice president with Business Network International and serving as a secretary as Rotary International, and also serving as a member implementation committee for National Innovation and Startup Policy 2020, Government of Uttar Pradesh at Sharda Universities. So we've this Boxseat are a brand name which is working from last 6 or 7 years with different industry segments like manufacturing, service, trading. Boxseat is a flagship brand in business automation software since 2007 and owned by Goodpick Technologies Private Limited. We are in software development and cloud communication business since 2010. Our website is BorgERP.com. Our group website is GoodPickTech.com. And if you want to know more about me, so this is a website, CoachKP.GoodPickMa.com. Who is going to benefit from today's session? So I'll request all people to stay with us till end of the session, because all industry segments, all size of industry segments like micro, medium and large businesses, footwear manufacturers, footwear exporters and footwear wholesalers, they all are going to take some things from today's webinar, and definitely they will be just adding huge value in their current business. So guys, just I want some active participation from you all. So if you all are with me, so can you type ready in the chat box so that we can start discussing and just transferring knowledge with you. I can just transfer your experience. My experience, I want to hear some more your experience so that we all can benefit of today's session. So guys, just please type ready in the chat box so that I can get some energy, okay, from you all people, right? So I can just transfer the same to all of you. So guys, I'm waiting for some more readies. Mr. Sahil has responded, very good. Shukta has responded, very good. So just I want to also know how many of us are active participating, and definitely the people who participate actively, they will take more and more from today's session, I'm sure. And definitely I'm going to help you all people, right, to uncover your potential, because I believe every business and every person has a lot of potential to
to enhance their business, but sometimes we miss in our day-to-day activities. So just today, I'm just going to share my experience with you all people. Someone has raised a hand. Please go ahead. Please unmute yourself and go ahead. Want to say something? Galaxy J7 Max. I request also you all participants to please rename yourselves so that we can identify and we can interact. And I'll also request some more people to switch on their videos so that because we get energy from each other. We all know. So if there's a surroundings around us, so that we also just take some kind of the same kind of energy from other people, right? So please rename yourself. I request you all people and switch on your video, right? And if you want to say something, right? So we will have the question and answer session end of the session, right? So we'll be just interacting more with each other. So request you all, please don't raise your hand if unless you have some problems or you have some you're not able to listen us, or I'm not audible to all people. So in that case, please notify me. Otherwise, please listen, and then we can have a Q&A session. Mr. Shailendra, do you have some thing to say? No, actually, it's by mistake. Oh, thank you. Please lower down your hand. Thank you so much. Yeah, so let's move ahead. Yeah, sure, no problem. Please take your time. So today, we are going to understand very important thing, how technology evolution happens over a period of time, right? So this we need to understand. So there are four quadrants, right? So I'm sure the people who are attending today, they are going to take a lot of things from today's session, okay? And we all will be very much interactive and just learning from each other. So you are saying today there is a four quadrant, right? And it is fourth one is I have named one, then two, three, and four. So I'll start from the one. Earlier, what we were doing, we were just using papers and register to manage our business, right? So because we understand, because a lot of people say the successful people do not do different thing, right? But they do things in a different way, correct? So the people who are earning more revenue in their business, they are not doing any different thing. They are doing the same thing what you are practicing for, since morning to evening. At the same time, they do in a different way. So let's understand what is the way we should go ahead in our business. So let's start from here. So earlier, we know that we were managing our business in paper and register. What was the challenges and what was happening that time? Everyone had to write, makes note, and hand over to another manually. एक जगह से दूसरे जगह फाइल आपको लेकर जानी पड़ती थी. इफ फॉर एग्जांपल वी वांट टू अपडेट समथिंग, वी हैव टू सेंड अ टेलीग्राम, राइट? एंड इफ ए पर्सन इज सिटिंग इन द ऑफिस इन द डिफरेंट रूम, देन समवन वाज देयर टू गो विद द फाइल एंड गेट द साइन दैट डॉक्यूमेंट. सो दीज प्रैक्टिसेस वर हैपनिंग, करेक्ट? एंड क्या प्रॉब्लम था उस समय? यदि कोई जो बिजनेस ओनर्स होते थे उस समय क्या होता था, इफ दे वांट टू गेट सम अपडेट, देन दे हैड टू कॉल, दे हैड टू कॉल देयर एसोसिएट्स. आप फाइल लेकर आ जाओ. देन आफ्टर द डिस्कशन यूज्ड टू गेट स्टार्टेड, एंड इट वाज टेकिंग जस्ट टू गेट आउट फाइंड आउट द स्मॉल थिंग, इट वाज टेकिंग मेनी आवर्स, राइट? टू रीच टू द डेस्टिनेशन, टू द बॉस टेबल, and thus share some day-to-day activities. What was that time? The business owners used to become crazy. There was a high dependency on an old employee.
पहले क्या होता था, जो ऑर्गेनाइजेशन में ओल्ड इंप्लॉय होते थे जो भी 8-10, वो सिस्टम को हाइजेक कर लेते थे और वो बिजनेस ओनर को फीलिंग देते थे कि हम नहीं होंगे तो सिस्टम नहीं चलेगा. एंड इट वॉज लाइक दैट. जब वो नहीं होते थे तो कुछ मूव नहीं करता था. एंड दैट वॉज अ हाई डिपेंडेंसी. बहुत सारे बिजनेसेस इस वजह से आगे नहीं बढ़ पाते थे. दे वर नॉट एबल टू स्केल देमसेल्व्स बिकॉज ऑफ देयर मोर डिपेंडेंसी विद द ओल्ड एम्प्लॉयज. एंड देन क्या होता था, द बिजनेस ओनर्स होते थे, द बिजनेस ओनर्स इज नॉट मोर देन क्लर्क विद डिसीजन मेकिंग. उस समय क्या होता था, when the situation is like this, that business owner just used to work just like a clerk. Din bhar is chapter lena, us chapter lena, they were doing the same thing. And only they have the additional responsibility more than the clerk, only decision making. The system was that time entirely man-driven. The moment owner is out of the office, entire system gets handicapped. Sab log khush ho gaye ki ab boss nahi hai. जब बॉस आएंगे तब देखा जाएगा, राइट? सो द सिस्टम वाज कंप्लीटली माइंड ड्रिवन. एंड देन व्हाट वाज हैपेंड, इफ बॉस इज नॉट देयर देन बिजनेस इज नॉट अवेलेबल. यदि बॉस एक महीने के लिए बाहर गए हुए हैं तो आगे कुछ बढ़ ही नहीं रहा. देयर आर सो मेनी थिंग्स गॉट स्टक, राइट? गॉट स्टक फॉर द डिसीजन मेकिंग विच वॉज हाईली डिपेंडेंट ऑन दैट पर्सन who was boss that time of the company. ये सारे चीज होते थे. Then it was not more than I'm just explaining this story not more than 10 years. ये 10 से 12 साल के पहले की बात थी, से और ज्यादा पहले की बात नहीं थी. Then system the technology कुछ evolve हुई और जो business owners थे उन्होंने कुछ business को technology को अपने system में लाना शुरू कर दिया. Then the Microsoft Excel kind of things came into the picture, and partial business start getting paperless. Then still it was a computerized but just a copy of register. File transfer issue, large file problems, data not structured, no system was there, multiple data duplicates. Case एक person एक department वही file बना रहा है. The same kind of file also being prepared by another department. Then the same kind of file also being prepared by another department. So there was a lot of data duplicacy. Sabko mehnat karna pad raha hai. Everybody is working on that. But still, there was some problem. They were not, the business tracking system was not there. Abhi bhi, when they wanted to track, these business owners wanted to track their business, then they had to, just call their associates. Accounts का अपडेट लेना है तो अकाउंट्स वाले को बुला लो, और प्रोडक्शन वाले को लेना है तो प्रोडक्शन वाले को बुला लो. इफ दे इज एक्सपोर्टर्स देन जो एक्सपोर्ट में डील करता है उसको बुला लो, मर्चेंट को बुला लो. सो दीज थिंग्स स्टिल वर कंटिन्यूइंग दैट टाइम, बट ओनली द सम ऑफ थिंग्स गॉट पेपरलेस, राइट? देन द थर्ड देन द टेक्नोलॉजी गेट्स इवोल्यूटेड एंड देन द गूगल सुइट काइंड ऑफ थिंग्स केम टू द पिक्चर. सो दे वर गिविंग द फीलिंग ऑफ एक्सेल सीट, राइट? बट गूगल सुइट थिंग्स लाइक गूगल सीट, राइट? एंड गूगल डॉक्स, एक्चुअली दे आर ऑनलाइन बट स्टिल there is a lot of limitations with them. Data online, but can't handle more data. जब आप काम करना start करते हैं Google Sheet में, और when it the data becomes a little bit heavy, okay, after over a period of time like 1 month, 2 months, 3 months, then the file problems starts. Difficult to define share permission of files component. एक file में आपने चार component बना रखे हैं. So now people are feeling the business also, business people also feeling the data security, right? Because there's a lot of competition and each and everybody is using the technology. So jab ek jagah koi technology aap use kar rahe ho, when you are also just trying to transform your system, right, to increase the scalability of your business, aaj aapka turnover x crore hai, so definitely you want to multiply your
turnover 2x, 3x or 10x, right? But TX कैसे होता है? ये सबका सपना होता है. The people who are young and they have taken over their parents' business. Also, they are trying to integrate more technology things into their business so that business starts automating or unki dependency khatam ho jaye and they can work more on the revenue generation activities. तो ये गूगल स्वीट में ये प्रॉब्लम थी. लिमिटेड स्केलेबिलिटी था, हाई डिपेंडेंसी ऑफ द गूगल एक्सपर्ट्स. ऑनर्स को नहीं पता होता था, दे डोंट हैव दैट मच टाइम राइट टू लुक इनटू द थिंग्स, वो कैसे काम करती है या गूगल स्वीट कैसे चलाई जाती है. सो दे वर नॉट नोइंग, इनफैक्ट दे आर नॉट नोइंग दैट मच. सो अल्टीमेटली डिपेंडेंसी अपॉन यू नो द गूगल एक्सपर्ट्स. And there was some problem with the data security and data sharing option is not efficient that much with the Google Sheet. Then the box suite ERP kind of things came to the picture, right? Then system, then the all limitation in quadrant number 1, 2, and 3, the box suite ERP just tried to eliminate and came as a solution provider, right? Solution solver for the manufacturing exporters, right? So then how does it work? System becomes online with the high security permissions. Usme aap har ek person ko, har ek departments ko, you can define the permission, separate permission, कौन कितना देख पाएगा, जितना जिसका जरूरत है उतना ही देख पाए, सो दैट डेटा कैन बी प्रोटेक्टेड राइट एंड डेटा कैन बी कलेक्टेड. डुप्लीकेसी हटी डेटा की, द एफिशिएंट सिस्टम इज देयर. उस समय जब बॉक्स सूट काइंड ऑफ थिंग्स केम टू द पिक्चर, उस समय क्या होता है, जब आपके पास इस तरह का मैनेज सिस्टम होता है तो व्हेन योर ओल्ड एम्प्लॉई हु यूज्ड टू हाइजैक योर सिस्टम, वो छोड़ के चले भी जाते हैं, आपको कोई फर्क नहीं पड़ता. कि कोई भी नया पर्सन आता है या कोई भी एग्जिस्टिंग पर्सन होता है, उसको 2 दिन की ट्रेनिंग देते हो आप और वो अगेन उस पर काम करने लगता है, बिकॉज देयर इज अ सर्टेन थिंग्स प्रोसेस हैव बीन डेवलप्ड राइट. जब प्रोसेस डेवलप्ड होता है तो हमें किसी भी एक पर्सन पर डिपेंडेंट नहीं रहना होता है, वेदर इट्स ऑनर और एनी द सीनियर एम्प्लॉय. उस केस में क्या होता है, सिस्टम वर्क्स. तो सिस्टम, द बिजनेस बिकम्स अ सिस्टम ड्रिवन देन मैन ड्रिवन राइट. बिजनेस ओनर्स को भी नहीं पता होता व्हाट इज हैपनिंग एंड व्हाट इज गोइंग टू हैपन. बिजनेस ओनर्स ऑल्सो स्टार्ट गोइंग विद द सिस्टम. वो एक बार सिस्टम डिफाइन कर देते हैं, उसी के हिसाब से चलना होता है कि जैसे जैसे सिस्टम कहेगा वैसे वैसे चलना है. सो जो डेली की जो फायर फाइटिंग होती है वो हमारी खत्म हो जाती है. लेट्स मूव फॉरवर्ड. नाउ लेट्स अंडरस्टैंड टुडेज प्रॉब्लम्स with the manufacturer and exporters, because I'm working with a shoe manufacturer exporter from last around 2 years. So I have done some research and just found some key problems faced by business owners or footwear manufacturer and exporters, right? What are the challenges? Number one, daily firefighting of owners and manager. Jab subah hoti hai, at 9:30 or 10, they reach their office. Then what happens? Then firefighting starts. क्या करना था कल, क्या नहीं करना था, क्या हुआ, and they starts calling their associate कि आप क्या होगा, कैसे क्या करना था, वो order था और deliver हुआ था कि नहीं हुआ था, कल होगा कि नहीं होगा. So this kind of firefighting gets started. तो इसमें क्या होता है, the business owner becomes a hero, right? Business owner has to be there in the factory. उसको सुबह होना ही चाहिए. यदि बिजनेस ओनर नहीं है, then it starts will not, the things will not happen in a normal way. Then lot of things are left, and the things which are not important, the people may do those things. The things which are important, the team members they may skip those things. So this kind of firefighting starts, right? और वो firefighting आपकी morning से evening तक चलती है, फिर सब अपने घर चले जाते हैं. देन फायर फाइटिंग अगेन स्टार्ट्स विद द मॉर्निंग नेक्स्ट मॉर्निंग. और जो फायर फाइटिंग का इफेक्ट होता है दैट रिमेन्स विद द ओनर. जो ओनर होता है
वो आफ्टर फैक्ट्री आवर्स ऑल्सो दे स्टार्ट थिंकिंग कि उसको ऑर्डर डिलीवर करना था, क्यों नहीं हुआ है, मुझे किसको कॉल करना है, किससे बात करनी है, कौन बंदा अपना काम सही से नहीं कर रहा है, हमारी कटिंग हुई कि नहीं हुई, हमारा ऑर्डर प्रोसेस हुआ कि नहीं हुआ. तो दीज काइंड ऑफ क्वेश्चंस स्टार्ट्स कमिंग इन हिज और हर माइंड. और होता क्या है कि वो ओवरलोडेड हो जाता है. तो जिनको व्हाई यू हायर द टीम, हम टीम मेंबर्स एम्प्लॉय इसलिए हायर करते हैं कि हमारी टेंशन कम हो सके और वी कैन हैंड ओवर दिस अकाउंटेबिलिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी टू आर एसोसिएट टू आर टीम मेंबर. जो हमारे एम्प्लॉय होते हैं हम उनको वो अपनी जो रिक्वायरमेंट है हमें एक बार बता दें कि हमें क्या चाहिए, देन दे स्टार्ट वर्किंग ऑन देयर ओन. एक सिस्टम बना दें हमें क्या क्या चाहिए और कब चाहिए, देन ऑल पीपल स्टार्ट डूइंग ऑन देयर ओन. तो एक जब ये कब होता है, जब फायर फाइटिंग कब हमारी रुक सकती है, जब हम एक सिस्टम बना दे एंड वी कैन सेट देयर ओन रिस्पॉन्सिबिलिटी. अब उनका एक डिफाइन कर दे सिस्टम और वो अपने रोल को ध्यान में रखें एंड दे स्टार्ट डिलीवरिंग ऑन देयर साइट. और हम लोग टाइमली अपडेट ले इफ दे आर नॉट डूइंग दी थिंग्स इन टाइम, सो वी कैन ऑल्सो पॉइंट आउट देम. वी मस्ट हैव डेटा. जब हमारे पास डेटा होता है, जब हम सिस्टम बनाते हैं, we have a system in our factory or in our export house or in our wholesaler office, तो हमारा एक system होता है. Then कोई भी systematic business एक system रखता है, उसमें सारा define होता है. If any person is not doing things up to the mark, so we have a data. हम उसको दिखा सकते हैं कि here you are lacking, आपकी वजह से ये काम नहीं हुआ है, and please do the work. And we can also have some incentive system, some promotion system linked to the performance. तो वो हमारे शू मैन्युफैक्चर और मैन्युफैक्चरिंग और एक्सपोर्टिंग जो इंडस्ट्री है उसमें मुझे इसकी कमी मिलती है. मोस्ट ऑफ द पीपल हैव नॉट इम्प्लीमेंटेड द परफॉर्मेंस बेस्ड सिस्टम. परफॉर्मेंस बेस्ड सिस्टम क्या होता है, बिकॉज वी कैन ट्रैक देयर परफॉर्मेंस विद द एस्टिमेशन विद द डेटा एंड वी ऑल्सो कैन शो दैट पर्सन कि आपका परफॉर्मेंस ये है, आपका परफॉर्मेंस ये है, देन अकॉर्डिंगली वी कैन अवार्ड देम, वी कैन रिवॉर्ड देम, राइट, और वी कैन पनिश देम, वट एवर इट इज इन इन दैट गोज टू बिजनेस. सो ये फायर फाइटिंग स्टार्ट हो जाती है और इस तरह से हम उसको फायर फाइटिंग को हम कम कर सकते हैं. हाई डिपेंडेंसी ऑन ओन एम्प्लॉय एंड अपडेट्स फ्रॉम अदर टीम मेंबर्स. होता क्या है, जब सुबह होती है तो एज अर्लियर एक्सप्लेन वो सबको कॉल जाता है, सबके पास या तो ऑनर जाएंगे या तो ऑनर सबको बुलाएंगे और पूछेंगे क्या स्टेटस है, राइट, और वो आधा दिन उसमें निकल जाता है. तो जस्ट अ कंप्लीट वेस्टेज ऑफ टाइम. डुप्लीकेट अपडेट है वेरियस लेवल. जब हम फाइल मेंटेन करते हैं, चाहे वो रजिस्टर हो, चाहे वो पेपर हो या एक्सेल शीट हो या गूगल शीट हो, हर एक पर्सन अपने लेवल पे जितना वो स्किल्ड है अपने हिसाब से फाइल बना रहा है. मीन देयर इज नो सिंक्रोनाइजेशन, राइट. ऑनर को क्या चाहिए, एम्प्लॉय क्या कर रहा है, कौन सा एम्प्लॉय क्या कर रहा है, इनका कोई कनेक्शन बीच में मुझे नहीं मिलता है. जो आजकल जो मैन्युफैक्चरिंग एंड एक्सपोर्टिंग हाउस है, एक्सेप्ट फ्यू कंपनीज जो थोड़ा सा अपने आप को मैनेज करके रखा हुआ है, तो दे आर डूइंग अप टू सम एक्सटेंट वेल, बट स्टिल देयर आर सो मेनी गैप्स इन देयर ऑपरेशन ऑल्सो. डेटा मैनिपुलेशन होता है व्हेन वी डोंट हैव एनी सिस्टम इन प्लेस. तो एम्प्लॉय क्या करते हैं, अपने हिसाब से डेटा मैनिपुलेट करते हैं. और मेक श्योर आप लोगों ने भी ये एक्सपीरियंस किया होगा कि जब किसी भी एम्प्लॉय को आपके यहाँ पे एक साल, दो साल या पांच साल हो जाता है, दे ऑल नो योर मेरिट एंड डिमेरिट, आपकी कमी और आपकी अच्छाई बुराई सब जानता हो जानने लगता है, देन दे स्टार्ट टेकिंग अनड्यू एडवांटेज इन योर सिस्टम. करेक्ट. नो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग सिस्टम. आपके यहाँ पे कोई स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं होता है, इस वजह से ये प्रॉब्लम आती है. फैक्ट्री बिजनेस कांट रन विदाउट ऑनर अवेलेबिलिटी. जब सिस्टम नहीं होता है, तो मैंने देखा कि जब ऑनर जिस दिन फैक्ट्री में नहीं आते हैं उस दिन काम बहुत कम होता है. और यदि ऑनर एक महीने के फैक्ट्री से गायब हो गए या फैक्ट्री या इंडिया से, देश से या सिटी से बाहर चले गए, तो हमारी काम की एफिशिएंसी जो प्रोडक्टिविटी थी वो बहुत ही कम हो जाती है, एम्प्लॉयज की जीरो हो जाती है. ये मैंने देखा है करंट बिजनेसेस में. नो ऑनलाइन डेली ट्रैकिंग. ऑनर्स हैव टू अवेलेबल एट द फैक्ट्री डेली. उसमें क्या होता है कि यदि आपको डेली अपडेट चाहिए तो ऑनर्स को फैक्ट्री में डेली जाना पड़ता है. देयर इज नो सिस्टम अवेलेबल कि वो ऑनर जहां पर भी है दे कैन सी
up to some extent, 80-90%, they can see the data and they can ensure whether work is being done in my absence in at my factory also. उससे क्या होता है ये जब ये सारी problems होती हैं तो ultimately होता है क्या not business your business is not scalable. उस समय क्या होगा यदि आपके factory में ये सारी problems हैं तो आप जितना business कर रहे हैं या जिस स्टेज पे हैं या जितना रेवेन्यू कर सकते हैं तो 19-20 तो आपका कम ज्यादा हो सकता है लेकिन आप उसको डबल ट्रिपल और 4 times 10 times कभी नहीं कर पाएंगे राइट. दिस इज आई एम सेइंग विद द बेस ऑफ डेटा और आप लोगों ने भी इस बात को एक्सपीरियंस किया होगा. हम सब पूरा एफर्ट डालते हैं फ्रॉम 1st of April टू 31st March कि इस फाइनेंशियल ईयर में हमारा इतना हो जाएगा बट नहीं होता. डिस्पाइट वी पुट अ लॉट ऑफ एफर्ट कभी किसी दिन लगता है कि हम अच्छा जा रहे हैं बट अगले दिन फिर लगता है कि हम लोग लग रहा है फिर से गलत जा रहे हैं फिर से कुछ नहीं हो पा रहा है. व्हाई दिस हैपनिंग बिकॉज बिजनेस ओनर्स के पास जिसको आगे करना है जिसको आगे फैक्ट्री स्केल करनी है जिसको आगे ऑपरेशन बढ़ाना है जिसको आगे ऑर्डर लाना है उसके पास टाइम ही नहीं है सब चीज करने का. वो फैक्ट्री में सुबह शाम तक एज ए क्लर्क वो इंगेज है तो कौन करेगा. ओनर्स कैन डू ओनली राइट. So this is a reason behind that. So we'll be discussing in our later slides कि हम लोग कैसे इन चीजों को overcome कर सकते हैं. We are today we are this session is completely about the Boxwit. Boxwit ने sponsor किया है और AppMec is conducting and organizing this webinar. So let's understand what is Boxwit. So Boxwit क्या है. What Boxwit does. Boxwit ERP transform the traditional offline and complex system into smart and automated business with global accessibility so that they can expand. They means business owners can spend their time in revenue generation activities to maximize their revenue rather getting stuck in daily operation. So Boxwit ERP kya karta hai business owners ko day to day operation se उसको दूर करता है और उस सिस्टम डेवलप करता है इन द फैक्ट्री इन द कंपनी इन द ऑफिस सो दैट दे कैन स्पेंड देयर टाइम विद देयर फैमिली विद देयर विद और विद रेवेन्यू जनरेशन एक्टिविटीज राइट. तो वो रेवेन्यू जनरेशन एक्टिविटीज में जब काम करते हैं तो उनका रेवेन्यू भी जनरेट होता है और वो एक फैक्ट्री से दो फैक्ट्री दो से तीन या एक ही फैक्ट्री में मल्टीपल ऑपरेशन वो रन कर पाते हैं. Now let's understand. आप लोगों को लग रहा होगा कि ये बिजनेस ऑटोमेशन की बात कर रहे हैं ये सिस्टम की बात कर रहे हैं ये सब है क्या चीज एंड हम लोग कैसे कर सकते हैं राइट. तो ये जो बिजनेस ऑटोमेशन करते हैं या हम जो टेक्नोलॉजी की बात करते हैं या हम कुछ चीजें आप सिस्टम इंप्लीमेंट करने की बात करते हैं अपने बिजनेस में तो व्हाट इट इज एग्जैक्टली इट इज नथिंग बट दिस इज सम सेट ऑफ रूल्स राइट. वो कैसे करते हैं तो जब हम ये सब करते हैं तो आपका जो एग्जिस्टिंग बिजनेस होता है उसमें कुछ भी डिस्टर्बेंस नहीं आता है. कोई भी नॉट ओनली आई एम टॉकिंग अबाउट द Boxwit ERP बट एनी अदर एप्लीकेशन राइट. किसी से भी आप कभी भी कराते हैं या आपने कराया होगा पहले यदि आपके यहाँ सिस्टम कोई रन कर रहा है राइट और या आप कराने का प्लान कर रहे हैं तो आप ये जानना आपके लिए बहुत जरूरी है कि जो एग्जिस्टिंग बिजनेस जो बिजनेस ऑटोमेशन की बात करते हैं दिस इज नॉट अ न्यू थिंग. ये कुछ बिजनेस को आपको डिस्टर्ब नहीं करता है. वो होता क्या है आपके जो एग्जिस्टिंग बिजनेस है सो इन द एग्जिस्टिंग बिजनेस देयर आर सम सर्टेन रूल्स सम सर्टेन सॉफ्टवेयर टूल्स सम एक्सेस कंट्रोल सिस्टम ये आपके सिस्टम में इंप्लीमेंट किए जाते हैं राइट. देन योर सिस्टम बिकम्स कंट्रोल सिस्टम trackable system automated with the global accessibility. But the same time आपको ये तो समझ में आ गया कि ठीक है आप कुछ ऐसा हमारे बिजनेस में करेंगे एग्जिस्टिंग बिजनेस में कुछ ऐसा सॉफ्टवेयर इंप्लीमेंट करेंगे कुछ ऐसे रूल्स बनाएंगे या कुछ एक्सेस कंट्रोल सिस्टम बनाएंगे कुछ रिपोर्टिंग सिस्टम आप डेवलप करेंगे जिससे हमें रिपोर्ट्स ट्रैक कर पाए बिजनेस में हमारे बिजनेस में क्या हो रहा है. बट आपके दिमाग में अभी भी क्वेश्चन होगा हाउ वी कैन आइडेंटिफाई whether our business is required such system or not. अब आपको मैं इतना इजी कर देता हूँ how you can decide, how you can identify. आपको किसी के पास जाने जरूरत नहीं है कि आपके business के लिए some systems is required or not. तो यहाँ I have listed in the left 6 points. यदि आपके यहाँ पे भी owners में या managers में daily firefighting होती हो
और आपके पास कोई भी बिजनेस में स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग सिस्टम ना हो, जिस दिन आप नहीं जाते हो तो आपके बदले सिस्टम काम ना करे जहां पर, तो आप समझ जाना कि आपको सिस्टम की रिक्वायरमेंट है, राइट। इन दैट केस नो एक्सेस कंट्रोल मैकेनिज्म, किस किस पर्सन को कितना एक्सेस की जरूरत है, वो वेदर इट इज अ डेटा और अ प्रोसेस, राइट, एंड व्हाट इज द एक्सेस लेवल रिक्वायर्ड इन बिटवीन द टीम मेंबर्स इन योर बिजनेस। So if that is not there, it means that your business needs a system. No data for analysis. यदि आपके पास कोई data analysis skill नहीं होता है, for example, you want to compare, this is a December month. If you want to compare your December 2021 revenue to the December 2020 or December 2029, how you can compare? So if you don't have any systematic system in your business, so you can't compare. आपको कम से कम 500 फाइल मंगानी पड़ेगी तब आपको डेटा आपको मिलेगा. So this is a problem. तो जब क्या होता है कि आपके पास ये भी नहीं पता है कि हम पिछले दिसंबर में कौन कौन सी चीजें प्रैक्टिस कर रहे थे, किस किस से काम कर रहे थे, हम लोग क्या मिस्टेक्स कर रहे थे, एंड व्हाई वी आर नॉट अचीविंग आवर गोल टारगेट जो भी हमने सेट किया था अपने बिजनेस का, तो आपको कहां से पता चलेगा इफ यू डोंट हैव डेटा इन अ सिंगल क्लिक. आपको एक क्लिक करे आपको डेटा वो मिल जाए, देन ओनली यू कैन से कि सिस्टम की जरूरत नहीं है. यदि ऐसा नहीं है तो सिस्टम की जरूरत है. डिसीजन बेस्ड ऑन गेस्टिमेशन. होता क्या, जब हमारे पास डेटा नहीं होता हम लोग क्या करते हैं, हम लोग गेस्टिमेशन, एक मैंने वर्ड बनाया है दैट इज गेस्टिमेशन. हम लोग गेस्ट करते हैं, चलो ऐसा कर लेते हैं तो ऐसा हो सकता है, ऐसा कर लेते हैं तो ऐसा ऐसा हो जाता है. व्हाट वी सी व्हेन वी गो टू अवर कॉम्पिटिटर ऑफिस ऑफ फैक्ट्री, जब हम अपने कॉम्पिटिटर या अपने फ्रेंड्स के सिमिलर बिजनेस वाले ऑफिस में जाते हैं, फिर हम आके बोलते हैं अपने पार्टनर से या अपने सीनियर एम्प्लॉय से कि फलाड है ये वहां पे अपना सिस्टम बना रखा है, शायद इसीलिए वो अच्छा कर रहा है, करेक्ट, चलो हम लोग भी इम्प्लीमेंट करते हैं. तो ऐसा नहीं है. एक्चुअली ईच एंड एवरी बिजनेस हैज इट्स ओन पोटेंशियल एंड ओन चैलेंजेस. सो ईच एंड एवरी बिजनेस हैज टू बी गिवन द सेम काइंड ऑफ ट्रीटमेंट व्हाट इज रिक्वायर्ड. आप डॉक्टर के पास जाते हैं, आपको फीवर है, राइट, तो फीवर इज नॉट अ बीमारी लेकिन एक सिम्टम्स है, राइट. इट मीन दैट इफ यू आर हैविंग फीवर, इट मीन दैट यू हैव समथिंग हैपनिंग इन योर बॉडी. तो होता क्या, वो किस वजह से फीवर है, यू हैव टू गो टू द डॉक्टर, देन डॉक्टर कैन आइडेंटिफाई. उसकी हर एक फीवर केस में एक ही मेडिसिन कभी नहीं होती है. सिमिलरली एक्चुअली ईच एंड एवरी बिजनेस नीड्स द डिफरेंट सिस्टम बेस्ड ऑन इट्स स्ट्रेंथ वीकनेस एंड चैलेंजेस, राइट. तो आप लोगों ने समझा कि आपका यदि ट्रेडिशनल सिस्टम में चल रहा है, कॉम्प्लेक्स है, ऑफलाइन है, और जो मैंने चीजें बताई है यदि इस तरह से नहीं काम कर रहा है, तो आपको एक सिस्टम की जरूरत है, और इस चीज पे आपसे आज से ही काम करना शुरू कर दीजिए. लेट्स मूव टू द नेक्स्ट स्लाइड. अब बात करते हैं व्हाई ओनली बॉक्सविट. अब हम आज बॉक्सविट ईआरपी की बात क्यों कर रहे हैं, लेट्स अंडरस्टैंड. बॉक्सविट ईआरपी so far we have implemented with 300 businesses globally and we have received this input from and the experience from these industries. So Boxsuite kya karta hai, Boxsuite aapke ya to operational cost ko 30% कम कर देगा या आपका रेवेन्यू जनरेट कर देगा ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम 30%, एटलीस्ट इतना तो कर ही सकता है. अपार्ट फ्रॉम दैट कैन रिड्यूस ऑनर्स डे टू डे इन्वॉल्वमेंट इन द बिजनेस ऑपरेशन. आज यदि ऑनर 10 घंटे अपने फैक्ट्री को अपने बिजनेस को दे रहा है, तो हम ये चैलेंज करते हैं ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, यदि 6 मंथ और 1 साल एज पर आर गाइडलाइंस यदि वो इम्प्लीमेंट कर लेगा, तो वो जो काम आज 10 घंटे में कर रहा है वो 4 घंटे में कर लेगा, 6 घंटे या तो अपनी फैमिली को दे सकता है या अपने किसी दूसरे बिजनेस को सेटअप करने में या दूसरी फैक्ट्री डेवलप करने में दे सकता है. तो लाइक दिस, जब आप कभी सोचते हैं, जब एक बिजनेस ओनर सोचता है कि यार हाउ वी कैन मल्टीप्लाई आर फैक्ट्रीज एंड प्रोडक्शन एंड रेवेन्यू, वो कैसे कर लेते हैं जिनके पास 10 फैक्ट्री, हाउ दे आर मैनेजिंग, हम तो एक ही बिजनेस में सुबह शाम तक परेशान रहते हैं. तो दिस इज अ की जेंटलमैन, लेडीज एंड जेंटलमैन, दिस इज अ की
they are doing the system like this. They have a system, they are tracking system. वो दिन भर नहीं बैठे रहते क्लर्क की तरह ऑफिस में, वो चार घंटे काम करते हैं, दो घंटे सुबह दो घंटे शाम को, या चार घंटे सुबह कर लिया बस हो गया, अगले दिन ऑफिस में गए या नहीं गए. इफ दे आर नॉट गोइंग टू ऑफिस स्टिल दे आर मॉनिटरिंग, वो ट्रैक कर रहे हैं अपने सिस्टम को, उनके पास डेटा जा रहा है और ऑटोमेटिक ऑनलाइन. सो जेंटलमैन, दिस इज अ की. You can build many businesses or you can increase your revenues. आगे चलते हैं. और बॉक्सवीट क्या करता है? बॉक्सवीट क्या करता है? Number one is collaboration. अभी क्या होता है कि जब collaboration नहीं होता हमारे team members में, हमें पता नहीं होता, अब किसी भी member को पता नहीं होता है कि हमारा ये एक particular order आया है, हम किस दिन कितना कर लेंगे, कौन कब कर लेगा, किसका किसका कितना काम है, तो हम इस दिन डेडलाइन के दिन ऑर्डर डिलीवर कर देंगे, राइट. यदि हमने ऐसे सिस्टम कुछ डेवलप कर दिया और हम जिस दिन ऑर्डर आया उस दिन यदि हमने ऐसा सिस्टम डेवलप कर दिया, हमने सारा डिफाइन कर दिया कौन क्या कब करेगा, प्रोडक्शन प्रोसेस में कब कब जाएगा, और उसके बाद हमें डिस्पैच करना तो कब करना है, पैकिंग करनी कब करनी है, हमारे पास यदि वी आर मैन्युफैक्चरर देन इफ मटेरियल इज नॉट देयर इन द स्टॉक इन्वेंटरी देन हम लोग कहाँ से ऑर्डर करना है और कब तक आ जाना चाहिए. ऐसा सिस्टम यदि अपने पास नहीं है तो मुझे नहीं लगता आपको आप टाइमली डिलीवर कर पाएंगे. और जबकि आप दिन भर 10-10 घंटे 12-12 घंटे फैक्ट्री में काम करेंगे तब भी बहुत मुश्किल से डिलीवर कर पाएंगे. बट यदि आपके पास सिस्टम है तो बॉक्सवीट व्हाट डस दिस कोलेबरेट होता क्या है कि हर एक टीम मेंबर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी तय कर देता है ऑर्डर आते ही. और उसमें क्या होता है कि ये जो गैप होते हैं बीच बीच में जो ऑनर बुलाता है सबको और पूछता है तो ये ऑटोमेटिक गैप फिल कर देता है. तो व्हाट बॉक्सवीट डस, बॉक्सवीट ब्रिजेस द गैप अमंग टीम मेंबर्स, मैनेजर्स, ऑनर्स, कस्टमर, मर्चेंट्स, सप्लायर्स एक्सेट्रा विद सिंगल विंडो. एक ही सिस्टम में सारे काम कर रहे होते हैं और सबको सब कुछ पता होता है किसने क्या किया है कब नहीं किया है. इफ ऑनर इज नॉट सिटिंग इन द ऑफिस स्टिल ही नोज क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है. बॉक्सवीट फैसिलिटेट्स कस्टमर्स एंड टीम मेंबर्स टू ईच प्रोसेस ऑफ चूजिंग राइट आर्टिकल एंड प्लेसिंग सैंपल ऑर्डर देन फाइनल ऑर्डर विद फुल डिटेल्स ऑफ असॉर्टमेंट्स थ्रू सिंगल विंडो. ये सारा चीज एक ही विंडो में एक ही जगह होता है, सभी टीम मेंबर्स काम करते हैं तो इसको कहते हैं कोलेब्रेशन. सब लोग कोलेब्रेट करके करते हैं, किसी का कुछ ऐसा नहीं है उसने नहीं किया, ब्लेम गेम नहीं होता है कुछ भी, जो कि रियल टाइम में हमेशा देखता हूँ मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में. अगला था प्रोसेस ऑटोमेशन. एक जब हम बात करते हैं कि स्टैंडर्ड प्रोसेस बॉक्स विद ईआरपी डेवलप कर देता है तो उससे क्या होता है कि जो एम्प्लॉयज होते हैं उनकी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हो जाती है, पेपर वर्क कम हो जाता है और स्ट्रीमलाइन प्रोसेस हो जाता है विच इज मोर इम्पोर्टेंट, राइट. बॉक्स विट हेल्प बिजनेस ऑनर्स टू बिल्ड स्टैंडर्ड सिस्टम टू फॉलो सेम प्रोटोकॉल फॉर ऑल टीम मेंबर्स थ्रू द सिस्टम. इट इनेबल्स ऑनर्स टू पुट देयर सिस्टम ऑन ऑटो पायलट मोड. इसको आपको समझने की जरूरत है कि जब ऑटो पायलट मोड की बात बोलते हैं इट मीन्स दैट ऑनर्स के अनअवेलेबिलिटी में भी सिस्टम काम करता है. जब ऑनर्स अवेलेबल नहीं होते, जब टॉप लेवल मैनेजर्स अवेलेबल नहीं होते तब भी ये सिस्टम वर्क करता है इन देयर एब्सेंस ऑल्सो एंड गिव्स द क्रिटिकल डेटा फॉर एनालिसिस टू द ऑनर एंड डिसीजन मेकर्स ऑफ द कंपनी. तो वो सब कुछ करता है. यहाँ पे किसी एम्प्लॉय को ऑनर नहीं देखता बोलता कि तुम ये करो तुम ये क्यों नहीं कर रहे हो, सिस्टम बोलता है, राइट. तो उसी को कहते हैं स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग सिस्टम, उसी को कहते हैं स्ट्रीमलाइन प्रोसेस, राइट. सो गाइस आई थिंक यू पीपल आर अंडरस्टैंडिंग व्हाट वी आर टॉकिंग टुडे. सो जस्ट आई वांट सम कंफर्मेशन एंड अगेन जस्ट इफ यू आर अंडरस्टैंडिंग व्हाट आई एम सेइंग और यू आर एग्री विद इट प्लीज टाइप एग्री इन द चैट बॉक्स सो दैट आई कैन गेट सम एनर्जी फ्रॉम यू ऑल पीपल. आई नो टुडेज ऑडियंस इज वेरी एक्टिव and they are much participative and I want to get some more energy from you all people and so that I can share much more things to you, right guys. So very good. I want more agrees actually in the session. So thank you so much
Ms. Sahil, thank you so much, Mr. Vinay. Thank you so much, Ms. Shayakta, for acknowledging. And I just request all people, right, to participate actively so that I can add huge value in your business today. And definitely you today will be able to understand ki aap apne business mein kahan miss kar rahe ho. Where is the gap? Where is the leakage in the business? End of the session, definitely this is my guarantee you will be understanding ki kahan pe problem hai. Okay, then just move forward, then come to the next point, packing reports. Aapke paas aap decision kaise lete hain? When we talking about guesstimation, then guesstimation kya hota hai? Guesstimation means jaise maine bola ki aapke paas data nahi hoga, right, ki hum logon ne kya set kiya tha aur kahan pahunch gaye, correct, कहां पहुंच गए, तो उस केस में क्या होगा, आपको आप गेसेस करेंगे. जैसे मैंने एग्जांपल लिया कि व्हेन यू विजिट योर फ्रेंड्स फैक्ट्री, राइट, यू सी समथिंग न्यू एंड यू स्टार्ट इंप्लीमेंटिंग योर बिजनेस कि चलो ये ऐसा करते हैं, राइट. दिस ऑलवेज हैपन. व्हाई? बिकॉज यू डोंट हैव डेटा, राइट. आपने देखा उनके, हो सकता है कि उनके बिजनेस में वो आपको नहीं पता हाउ दे हैव इंप्लीमेंटेड, व्हाट आर द चैलेंजेस दे हैड, एंड अभी भी उनके फैक्ट्री में वो ढंग से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, दैट्स गिविंग अ पॉजिटिव रिजल्ट्स और नॉट, आपको नहीं पता कुछ भी, राइट. स्टिल यू स्टार्ट इंप्लीमेंटिंग बिकॉज आपके पास डेटा नहीं है. इफ यू डोंट हैव डेटा, आप ट्रैक ही नहीं कर सकते कि आपको किस चीज की रिक्वायरमेंट है, राइट. जैसे हम लोग अपने बैंक में डिसाइड करते हैं कि आज हमारे पास एक्स रुपीज है, कल हमारे पास 2x हो गया, 3x हो गया, वी आर ट्रैकिंग. हमें पता है कि हमारा कितना रेवेन्यू आ रहा है या कितने हम लोग पैसे खर्च कर रहे हैं. आपको जब वेंडर से आप सामान मंगाते हैं, आपको पता होता है ये चीज इतने की दिया था पिछली बार, इस बार कितने की दे रहा है, देन यू स्टार्ट कंपेयरिंग एंड यू स्टार्ट टॉकिंग टू दैट कि यार इतने की क्यों दे रहे हो. व्हाई? बिकॉज यू हैव डेटा. तो वो तो बहुत छोटा डेटा है जो कि आप लोग रात दिन करते हो, राइट. बट द सेम टाइम व्हेन वी टॉक अबाउट द प्रोसेस, प्रोसेस इज वेरी वेरी ह्यूज. आपको कितना भी छोटी कंपनी हो, चाहे आप के पास 4 इम्प्लॉय हो या 2 हो या 1 हो, आप सिंगल काम कर रहे हो या 10 हो, 20 हो, 50 हो, एक्चुअली चैलेंजेस आर सेम. और मैं आपने देखा होगा, दिस गोज विद द सेम थिंग, लाइक आप हमेशा लेट्स कोरेट दिस थिंग टू इन अनदर वे. आप जानते हो, यदि हम अपने बच्चों को जो चीज 10 साल 12 साल के एज में हम सिखा देते हैं, वही उनके पास लाइफ टाइम रहता है. यदि हम उसी चीज को जो हम लोग चीज 10 से 12 साल के एज में नहीं सिखा पाते हैं, तो वही हमें यदि 15 साल या 18 साल के एज में सिखाते हैं, तो बहुत मुश्किल होता है और हो सकता है कि वो सीखे भी नहीं. और यदि सीखती भी है तो उसको भी प्रॉब्लम होती है और आपको भी सिखाने में प्रॉब्लम होती है. लेकिन यही चीज यदि 20-25 साल के एज में आप सिखाओगे तो वेरी मच डिफिकल्ट, फिर उसका हैबिट बन जाता है, उसका नेचर बन जाता है. लेडीज एंड जेंटलमैन, दिस सेम थिंग गोज विद आवर बिजनेस ऑल्सो. जब हमारा, हम लोग हमेशा कहते हैं कि हमारा छोटा बिजनेस है, अभी हमें इन चीजों की रिक्वायरमेंट नहीं है, मेक श्योर आपकी हैबिट बन जाएगी, आपकी टीम मेंबर्स की हैबिट बन जाएगी. वही टीम मेंबर आपके पास 10 साल 20 साल तक काम करेंगे, उनको चेंज करना आपके लिए मुश्किल होगा और उनको तो बहुत दूर रहा, आप अपने आप को चेंज नहीं कर पाओगे. मैंने देखा है जब बिजनेस ओनर्स के फैक्ट्री में या बिजनेस में सिस्टम इंप्लीमेंट होता है, उनको चैन नहीं पड़ता क्योंकि उनकी आदत होती है सुबह सुबह फैक्ट्री पहुंचना, सबको बुलाना. इफ दे आर नॉट डूइंग दैट जॉब, उनको लगता है कुछ गलत हो रहा है, कुछ गड़बड़ हो रहा है, हम इंगेज क्यों नहीं है, हम फ्री क्यों है, राइट. तो ये एक हैबिट बन जाती है. वी नीड टू अंडरस्टैंड दिस थिंग. सो दैट्स व्हाई आई एम सेइंग रिपोर्ट्स आर मच मोर इम्पोर्टेंट, राइट. रिपोर्ट्स आर मच मोर इम्पोर्टेंट, डेटा इज मच मोर इम्पोर्टेंट देन इम्प्लीमेंट एनी सिस्टम फ्रॉम एनीबडी. कुछ भी है, सिस्टम डेवलप करिए अपने बिजनेस में और ऐसा डेटा वाला सिस्टम डेवलप करिए जहां रिपोर्ट्स अच्छी मिल सके. भले छोटा एक रिपोर्ट है, नो प्रॉब्लम यार, हमारे पास आज वी आर एंगेज्ड विद द सिस्टम, छोटा सिस्टम है, हम 8 घंटा लगे हैं, तो हाउ वी कैन मेक इट बिग. हम बढ़ा ही नहीं सकते कभी भी, जब हम छोटे बिजनेस में 8 घंटे एंगेज हैं, हाउ वी कैन मेक आर सिस्टम बिग, राइट. इट्स अ बिग क्वेश्चन मार्क. हमें सेटिस्फेक्शन नहीं होता बिकॉज वी डोंट हैव टाइम टू थिंक. मेन चीज ये है कि बिजनेस ओनर्स के पास डेली फायर फाइटिंग के जैसे सिस्टम ना होने, उसके पास टाइम ही नहीं सोचने का. जो एग्जिस्टिंग है कि वो कल डिलीवर होना है, तो वो हो रहा है कि नहीं हो रहा है, यही सोच सोच में वो उसका सुबह शाम हो जाता है.
or they don't able to you know focus with the revenue generation activities, system नहीं है उनके पास, right? तो business जो box suite ERPO क्या करता है, आपको reports देता है, right? Order reports, inventory report, production report, wages, task progress, कुछ भी आप नहीं करना, single single click में, जो आपके person, यदि wages के बात करूं, मैंने देखा है कि wages एक person दिन दिन भर बनाता रहता है, उसमें बहुत सारी mistakes हो जाती है, because they do the manually. एक्सेल सीट बनाएंगे, गूगल सीट बनाएंगे, स्टिल दे डू लॉट ऑफ मिस्टेक्स, राइट? लेकिन जब सिस्टम आपके होता है तो आपको वेजेस में एक सेकंड नहीं लगता, वो डेली का डेली तैयार रहता है, आपको 10 मिनट देने हैं सिस्टम में, आपको डेटा एंट्री करनी है, किसी एक, एक, एक जो कंसर्न पर्सन है जिनको जिनके पास डेटा, उनको कह दिया भाई 10 मिनट में आप एंट्री कर दो, बात खत्म, आपको उस दिन आपको टाइम ही नहीं लगना. जस्ट आई एम टेकिंग एग्जांपल, टास्क प्रोग्रेस है, हम में से हम सब बिजनेस ओनर्स हैं, राइट? हम जो आज सोच रहे हैं कि कल क्या करना है, वो चीज जो कल करना है वो कितने लोगों को पता है, आपके टीम में कितने लोगों को पता है? मुझे लगता है यदि आप अपने से खुद से पूछेंगे तो देर आर वेरी वेरी फ्यू पीपल हु नो कि आप कल क्या करने जा रहे हो, राइट? यदि पता भी है इनकेस, तो उसका डेडलाइन भी सेट नहीं है, उसका प्रोसेस भी सेट नहीं है, कौन करेगा, कब तक करेगा, कैसे करेगा, नहीं होगा तो क्या होगा, ये भी कुछ शेयर नहीं है. तो होता क्या है कि जब जो कुछ जो हमारी प्लानिंग होती है वो किसी और को पता नहीं होती है हमारे बिजनेस में, तो दैट्स अ प्रॉब्लम. वो क्या होता है, जो हम सोचते हैं वो हम अपने पास तक ही रहते हैं, ऐसा कोई सिस्टम नहीं होता कि जो हम सोचे एक जगह हम लिख दें और वो सबको जिसके जिसके लिए जो जो काम हो सबके पास पहुंच जाए, दे स्टार्ट अपडेटिंग कि ये हो गया, ये इतना हो गया, ये बचा हुआ है फॉर अ होल डे, बिकॉज यू आर नॉट एम्प्लॉय, यू आर अ बिजनेस ओनर. That's a different gentleman. कि वो employee है, they will work 9 to 5 क्योंकि आपके पास 5 or 6 o'clock के बाद वो नहीं मिलेगा, right? They will keep updating and you'll be knowing कि कहाँ क्या हो रहा है. If there is a gap, यदि वो चीज जिस time तक deliver नहीं हो रहा है, you can take our action, right action in the right time. That's called a task progress. जो भी आपके टास्क होते हैं वो प्रोग्रेस में किस जगह पे है, दैट यू नीड टू अंडरस्टैंड. आपको पता होना चाहिए क्योंकि आपके फैक्ट्री है, आपको पता है. ग्लोबल एक्सेसिबिलिटी की हम बात करते हैं, तो जैसे मैंने कहा कि इफ वी आर नॉट इन अ फैक्ट्री, सो वी डोंट नो एक्चुअली व्हाट इज गोइंग ऑन इन आवर फैक्ट्री. हमें इफ वी आर सिटिंग इन अ मीटिंग आउटसाइड, हमें फैक्ट्री की चिंता होती है, उसका ऑर्डर डिलीवर होना था, पता नहीं डिलीवर हुआ कि नहीं हुआ, राइट? देन वील कीप कॉलिंग टू अदर आर एसोसिएट कि यार उसका हुआ कि नहीं हुआ, वो कटिंग हुई कि नहीं हुई, वो सप्लायर से माल आया कि नहीं आया, मटेरियल आया कि नहीं आया, उसको वापस भेजना था गया कि नहीं गया. तो दीज थिंग्स जस्ट स्टार्ट कमिंग इन योर माइंड. आप कहीं पर भी आप दूसरा काम शांति से नहीं कर सकते हैं, बिकॉज You don't have accessibility. आपके पास एक्सेस ही नहीं है, आप कहीं बैठे हैं देख ही नहीं सकते, आप कहीं ट्रेवल कर रहे हैं आप देख ही नहीं सकते, जब तक कि आप फैक्ट्री में नहीं पहुंचे कि आपको सर्टिफिकेशन नहीं मिलता है. इसलिए हमारी आदतें बन गई हैं. तो box suite provide a global accessibility. It's very cost effective. जो भी मार्केट में सोल्यूशन है, तो इट्स मोर कॉस्ट इफेक्टिव, दैट्स वाई वी कॉल इट कॉस्ट इफेक्टिव. और इसको एक ही बार आपको ज्यादा थोड़ा सा इन्वेस्ट करना पड़ता है, उसके बाद जो रिकरिंग इन्वेस्टमेंट होता है वो बहुत ही कम होता है. कमिंग टू द नेक्स्ट, इम्प्लीमेंटेड सपोर्ट. जब आप किस तरह के सिस्टम में काम करते हैं, आपने देखा होगा, हो सकता है आप में से किसी का एक्सपीरियंस हो ऐसे सिस्टम इम्प्लीमेंट करने का, या आपने अपनी फैक्ट्री में कराया है, या अपने बिजनेस में आपने कराया, या आपने कराए होंगे. हो सकता है आपका कुछ किसी का अच्छा एक्सपीरियंस हो, किसी का बैड एक्सपीरियंस हो गया, बट आई एम जस्ट शेयरिंग माय एक्सपीरियंस. इन जो इस तरह के सिस्टम होते हैं, उनका उनका वो सही काम करेंगे कि नहीं करेंगे, दैट डिपेंड्स ऑन द इम्प्लीमेंटेशन एंड सपोर्ट टीम. यदि उस सिस्टम का उस जो सिस्टम है, जो सॉफ्टवेयर है, वो यदि आपके बिजनेस में ढंग से इम्प्लीमेंट हो गया, the way your business needs that system, if that is implemented, then only it will be successful, otherwise not successful. So please choose your vendor, choose your partner, technology partner, right, very precisely, with very knowledge, you can say precautionary. क्योंकि इम्प्लीमेंटेशन आपका अच्छा नहीं हुआ तो आपको बहुत अच्छा सफलता नहीं मिलने वाला. आफ्टर द इम्प्लीमेंटेशन
होता क्या है, व्हाट वी हैव सीन कि जब एक बार आप किसी से कोई सॉफ्टवेयर या कोई ऐसे टेक्नोलॉजी टूल खरीद लेते हैं वो गायब हो जाता है. देन सपोर्ट इज मच मोर रिक्वायर्ड फॉर दिस थिंग, अदरवाइज विदाउट सपोर्ट, बिकॉज आपका तो काम नहीं है ना ये, आपका काम तो शूज का बिजनेस है, फुटवेयर का बिजनेस, तो आप उसमें एक्सपर्ट हो, यू नॉट एक्सपर्ट इन द सॉफ्टवेयर एंड आईटी, सो यू नीड सम पीपल, सम पर्सन, जेन्युइन पर्सन, क्रेडिबल पर्सन, राइट, हु कैन सपोर्ट यू ऑल द वे व्हेन यू नीड. सो दैट्स अ मच मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, ओके, व्हिच इज अ स्ट्रेंथ ऑफ द बॉक्स विद. नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट स्लाइड, हमने देखा एक टर्म था कोलेब्रेशन. कोलेब्रेशन क्या होता है? कोलेब्रेशन ये होता है इफ वी आर अ फाइव पीपल टू एग्जीक्यूट अ टास्क, हम लोगों को चार पांच लोग हैं किसी एक काम को करना है, यदि हम मिलजुल के करेंगे एंड वी नो कि उसका क्या काम है, इसका क्या काम है, तो मुझे लगता है कि बहुत इजीली हो जाता है. तो बॉक्स स्वीट डज द सेम थिंग, वो क्या करता है कि कस्टमर, सप्लायर, मर्चेंट, एम्प्लॉय, मैनेजर, सबको एक जगह लाके खड़ा कर देता है और सबको अपना अपना टास्क डिफाइन कर देता है और अपने अपने हिसाब से सब काम करते हैं, तो ये बहुत इजी हो जाता है, राइट. तो बॉक्स स्वीट क्या करता है कि ये ऑनर्स को भी लॉग इन देता है, डैशबोर्ड होता है, ऑनर्स का अलग लॉग इन होता है, मैनेजमेंट का अलग होता है, एम्प्लॉय का अलग होता है, मर्चेंट का अलग होता है, जितने भी स्टेक होल्डर है, कस्टमर, सप्लायर आपके बिजनेस में, उन सबका अलग अलग लॉग इन देता है. कोई जरूरी नहीं है ये प्रोविजन अवेलेबल है, बट सम बिजनेसेस डू नॉट वॉन्ट टू एक्सटेंड दियर लॉग इन टू द सप्लायर, वो सप्लायर लॉग इन नहीं देते, कोई बात नहीं, बट देयर इज अ प्रोविजन, जब आपको जरूरत लगती है यू कैन गिव. थोड़ा सा मैं आपको प्रोडक्ट से परचेस करा देता हूँ कि क्या है क्या नहीं है क्विकली, क्योंकि हमें और आगे बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चीज डिस्कस करनी है, बहुत जल्दी मैं इनको आगे बढ़ाने वाला हूँ. बॉक्स विथ मॉड्यूल्स एंड मास्टर सेटअप, बॉक्स विथ ईआरपी में आर्टिकल मैनेजमेंट, सैंपल ऑर्डर, ऑर्डर मैनेजमेंट, लेबल जनरेशन, इन्वेंट्री, प्रोडक्शन, इनवॉइसेस, वेज मैनेजमेंट, टास्क मैनेजमेंट, स्टैटिक्स इज कॉल्ड रिपोर्टिंग, परमिशन, आईपी सिक्योरिटी, सब कुछ इसमें कॉन्फ़िगर किया गया है. और जिस तरफ से किसी बिजनेस को रिक्वायरमेंट होता है वो अपना इनेबल करता है, यूज कर लेता है. कस्टमर मैनेजमेंट, सप्लायर मैनेजमेंट, राइट, यूजर मैनेजमेंट, स्टाफ मैनेजमेंट, मर्चेंट मैनेजमेंट, असॉर्टमेंट मैनेजमेंट, शू टाइप, सीजन मैनेजमेंट, कैटेगरी मैनेजमेंट, ऑर्डर ट्रैकिंग, टूलिंग, लॉट ऑफ थिंग्स आर देयर इन द बॉक्स विद ईआरपी सेटअप. अब हम मॉड्यूल्स के बारे में बात करते हैं. तो आर्टिकल मैनेजमेंट में क्या क्या है, तो जस्ट क्विकली आई एम जस्ट कवरिंग दिस वन, उसके बाद हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज डिस्कस करनी है एंड वी विल ऑल्सो conversation around, we will be having around half an hour, we can interact each other, right? Then we call it Q&A session. Article dealing, specification like healing, lining, last cover, ये सब आप जानते हो, pricing, selling price, margin, copy, edit, delete, ये सब होता है. Sample order management होता है, order management होता है, label generation होता है, ये सारे fields होते हैं. Assortment, shipping, tooling, CFM, these are their part of the box of ERP. Inventory management, material management होता है, stock receiving, stock to production, stock transactions, balance stock, stock return. So we can check these all things in a single click, right, in our application software. Then come to the production module. Production module में होता है order mapping with the stock, किस order में कितना, कौन कौन सा stock लगना है, कौन कौन सा item लगना है. Then the PO management, purchase order, then PO generation, management, job work assignment, right? जब हम कारीगर को जॉब असाइन करते हैं इन द मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स, ये कटिंग के लिए कितना, इंसोल कवरिंग के लिए कितना, हीलिंग कितना है, राइट, पेस्टिंग के लिए कब क्या किसको दिया, कितना पेजेस बना, ये ऑटोमेटिकली सारा कुछ बॉक्स विद ईआरपी देता है. और उसी चीज को रिसीव भी कर सकते हैं, आपको तो पता लगा सकते हैं किसने कितना दिया और किसने कितना रिसीव किया. वेजेस मैनेजमेंट इज मच मोर क्रिटिकल इन फैक्ट्री एंड द एक्सपोर्ट डिविजन. स्टाफ प्रोफाइलिंग सबकी, मैंने देखा कंपनी में अटेंडेंस ही नहीं होती है और इवन दो किसी की प्रोफाइल भी नहीं होती है, किसी के पास किसी का नंबर होता है, किसी के पास किसी का नंबर होता है, कुछ भी ढंग से पता नहीं होता. वी डोंट नो देयर, यू नो, यदि कोई बहुत पुराने हमारे फैक्ट्री में काम कर रहे हैं तो ओनली वी हैव सम डिटेल्स, अदरवाइज द वी डोंट हैव डिटेल्स. मीन सिस्टम नहीं है कोई, we know that details are in our mobile, sometimes the laptop, sometimes the register, lekin is all these things are scattered, ek jagah nahi hai. Hota kya hai ki jab ek jagah nahi hota hai, so it's very much difficult to transfer our business to our kids. Aap logo mein se bahut sare
यंग एंटरप्रेन्योर होंगे जिनको अपने पेरेंट्स का बिजनेस मिला होगा, और बहुत सारे ऐसे पेरेंट्स होंगे जो अपने अपने यंग जनरेशन को बिजनेस देने जा रहे होंगे. तो मेक श्योर इफ यू हैव अ सिस्टम सो इट्स ओनली वेरी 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 क्विक जॉब टू ट्रांसफर इंटायर सिस्टम टू अनदर वन. वो बहुत जल्दी हो जाता है, 10 दिन की 15 दिन की ट्रेनिंग में सब कुछ हो जाता है. अदरवाइज होता क्या है, मैंने देखा है कि वेन दे आर हैंडिंग ओवर दे आर बिजनेस टू देयर यू नो किड्स, वो सालों साल सीखते हैं और 6-6 महीना उनको प्रैक्टिस करते हैं तब उनको आ पाता है, तब वो बिजनेस समझ पाते हैं, क्योंकि कहीं डेटा ही नहीं है. दे अंडरस्टैंड फ्रॉम देयर एक्सपीरियंस, यदि वो उनका एक्सपीरियंस अच्छा मिल गया, इफ दे हैव टैलेंट देन ठीक है, अदरवाइज बिजनेस फिर आगे नहीं बढ़ पाता बिकॉज सिस्टम नहीं है. तो दिस काइंड ऑफ चैलेंजेस कम्स व्हेन वी ट्रांसफर आवर ऑनरशिप फ्रॉम वन पर्सन टू अनदर पर्सन. इनवॉइसिंग की बात करें, सारा डेटा अकाउंटेंट के पास होता है, हमें नहीं पता होता. बीइंग अ बिजनेस ओनर वी डोंट नो किसका कितना इनवॉइसिंग, कितना किसका ड्यू है, किसके पास कितना आना, किसको कितना देना है. बॉक्स इट प्रोवाइड्स इन अ सिंगल क्लिक दीज ऑल थिंग्स. राइट, कमिंग टू अनदर स्लाइड, कैलेंडर टास्क बहुत इंपॉर्टेंट चीज है. उसमें जैसे मैंने बताया, सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि हम समझते हैं कि हमें कल क्या करना है, लेकिन हमारे टीम मेंबर्स को नहीं पता किसको क्या करना है. वी नो बट वी डोंट डिफाइन एनीवेयर. कल मुझे रमेश, सुरेश, गणेश को क्या काम देना है वो मेरे मूड में है, मेरे दिमाग में है, बट वो कहीं पे लिखा हुआ नहीं है. यदि मैं कल ऑफिस नहीं जाता हूँ तो ना तो रमेश को, ना गणेश को, ना सुरेश को, किसी को पता नहीं चलेगा कि आपको काम क्या करना था. तो ये बहुत बड़ा गैप है शू मैन्युफैक्चरिंग एंड एक्सपोर्ट यूनिट्स में, बिजनेसेस में. इसको बहुत ज्यादा समझने की जरूरत है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है अपने बिजनेस में कि हमें आज हम यदि रिकॉर्ड कर दें अपने सिस्टम पे, तो कल बंदा आए उसको अपने आप पता होना चाहिए क्या है. मैं बिजनेस ओनर हूँ, मैं इसलिए तो बिजनेस कर रहा हूँ कि मुझे 9 to 5 नौकरी ना करना पड़े, 9 to 5 जॉब ना करना पड़े. यदि मुझे भी 9 बजे सुबह वहां हाजिरी लगानी है तो फायदा क्या इस बात का, राइट. तो बिजनेस ओनर मतलब वो जाए चाहे ना जाए उसका काम होना चाहिए. तो सिस्टम जब बनेगा इस तरह का तभी वो हो पाता है. परमिशंस, जैसे मैंने कहा कि हम लोग एक्सेल शीट्स में, गूगल शीट्स में इस तरह के बहुत सारे चीजें यूज करते हैं अपने ऑफिस में, राइट. हम सोचते हैं कि हम बहुत टेक्नोलॉजी अच्छा यूज करते हैं, बट वो बहुत ज्यादा प्रॉब्लमेटिक है. उसमें डेटा आपका, आपको पता हो या ना पता हो, लेकिन आपका डेटा इधर से उधर हो रहा होता है. आपके कस्टमर का डेटा कहीं और जा रहा होता है, कहीं का कहीं जा रहा होता है, सब कुछ, क्योंकि उनका कोई कंट्रोल आपके पास है नहीं उस चीज का. तो एक्सेस लेवल प्रिविलेज मैनेजमेंट बहुत जरूरी है. एक्शन बटन बहुत जरूरी है कि किसको अलाउ करना है, किसको नहीं अलाउ करना है, कौन डेटा डिलीट कर पाएगा, कौन नहीं कर पाएगा, कौन उसको चेंज कर पाएगा, कौन नहीं चेंज कर पाएगा. इस तरह के परमिशन देना का प्रोविजन होना चाहिए ऐसे सिस्टम पे, तब सही रहता है. इमेज गैलरी, आप यदि अपने टीम मेंबर्स को दिखा पाते हैं कलेक्शन ऑफ इमेजेस, सूज के इमेजेस, या अपने कस्टमर को दिखा पाते हैं, राइट. यदि आपके पास कुछ ऐसा बिजनेस नेचर है तो दैट इज वेरी वेरी ग्रेट थिंग और रियली बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है. जब आप ऑर्डर की बात करते हैं, जब आपके पास ऑर्डर आता है किसी जूते का, राइट, इट्स वेरी मच डिफिकल्ट, जो मैंने एक्सपीरियंस किया है, उसको आइडेंटिफाई करने के लिए कि उसमें क्या क्या चीजें हैं, क्या क्या चीजें नहीं है. बट यू इफ यू हैव अ डिजिटल इमेज ऑफ दैट शूज, यू कैन आइडेंटिफाई इजली. आप प्रिंट आउट लेके देखते हैं तो उससे नहीं पता चलता है, बट इफ यू हैव अ डिजिटल इमेज यू कैन क्लिक एंड यू कैन फाइंड आउट इन अ सेकेंड्स. तो ये बहुत इजी हो जाता है आपके लिए. और जो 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 डिलीवरी है, जो जिस जिस आर्टिकल की या जिस शूज की डिलीवरी आपको करनी थी, तो उसके चांसेस ज्यादा बढ़ जाते हैं कि उसमें रिजेक्शन कम आए. We have certification association. So Startup India certification we have. We have MSME certification. We have joined hand with the Sharda Launchpad Federation, the part of Sharda University, Noida. Rotary International, Business Network International. And now we have joined hand with the FMEC. So we keep delivering our mission
is to empower shoe manufacturer and exporters based in Agra. This is our first webinar, and we keep doing. We will keep reaching to the needy people. बहुत जो मैंने जब आगरा में काम करना शुरू किया तो मैंने देखा कि बहुत ज्यादा लोग हैं जिनको they are very much excited to get success system, लेकिन उनके पास कोई reliable बंदा नहीं है, उनको कोई समझाने वाला नहीं है, right? So I realized these things, so that's why we have joined hand with FMEC to empower Agra based at least shoe manufacturer and exporters, wholesaler. We can guide them, we can educate them so that they can have a technology oriented system, और वो world के साथ और या आप अपने जो टेक सेवी इंडस्ट्रीज है उनके साथ वो कॉम्पीट कर सके और आगे बढ़ सके. ये हमारे कुछ कस्टमर्स हैं. एज आई टोल्ड यू वी हैव हेल्प सो फार 300 कस्टमर्स ग्लोबली, एंड दीज आर आवर फ्यू कस्टमर्स वी हैव ऑलरेडी वर्क विद कल्प इंटरनेशनल बेस्ड एट आगरा. And we already work with JS Export based in Agra. We already have a VRD Export based in Agra. And other clients are some are based in Delhi, Noida, and NCR, then in the South India, something we have some clients. Right. Let's connect for any help. आपको यदि मेरे से connect होना है वो कैसे कर सकते हैं कि किसी भी तरह की आपकी help आपको चाहिए या कुछ आपको discussion करना है या you have some points, you have some concern to discuss with me, right? Because as I told you, you are an expert in shoe industry, but you're not expert in IT industry, right? So I am an expert in IT and business automation. So I can help you out. I can guide you. I can, if you want some assistance, any demos, please welcome. You can contact me anytime, right? Who can contact with us? If you are thinking about technology, automation, ERP or system, यदि आपको ऐसा कुछ लगता है, you can contact me anytime directly and you are open, or you can also approach to FMEC. They will also help me, help you to connect me. Existing ERP or any other software or system upgradation. यदि आपके पास कोई ERP already चल रहा है, कोई system चल रहा है, if you want to upgrade, you think कि ये हमारे लिए enough नहीं है, हमें कुछ और अच्छा चाहिए, so you can contact me, right? And existing ERP implementation assistance, shoe exporter, wholesaler, shoe manufacturer of any team size, और होलसेलर भी एक्सपोर्टर भी, ये हमें किसी भी साइज के किसी भी कितने भी टीम मेंबर्स के साथ हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं. सो यू कैन नोट डाउन माय नंबर आल्सो, राइट? दीज आर माय नंबर्स, माय ईमेल आईडी, माय वेबसाइट, राइट? सो यू ऑल पीपल कैन कॉन्टेक्ट, एंड आई विल बी शेयरिंग यू नो दीज ऑल डिटेल्स टू एफमेक. And you may get today's session video also of today's session. So please, you can approach them and they will help you out, or you can note down my number and you can also approach me directly. Thank you so much for your patience learning. And now I am done. Now the session is open for question and answer for you all people. So if you have any doubt and if you want to clear something in a presentation or out of presentation about your business, so please I'm ready to help you out, you all people. So almost we are over and we are done now, so please just open for all people. So anybody can answer question, and I'll be happy to answer you all people. Thank you. Please. So let me just stop my slide, I think, and then we can have a chit chat. Yeah, please. Anybody, if you are not able to speak due to some network issue, something, so you can type your question in the chat box also. So I'll happy to take your question in a way and to address your concern. So please go ahead. Either you can type or you can ask any question. Okay, so I'll be happy to answer. Or if you don't want to ask right now, so you can ask after this session.
You must have my mobile number or something like that. So I'll be happy to answer your questions, right? So most welcome. So the forum is open for question and answer. No question? Very good. इसमें दो ही हो सकते हैं. Either जो मैंने समझाया पिछले एक घंटे में डेढ़ घंटे में, तो I think या तो सबको समझ में आ गया है, या तो फिर you people also need some time to understand, then hopefully come back to me to your concern, your questions, right? So if we don't have any question answer, so can we close the session for the day? Well, I just joined in just a few minutes ago. I'm sorry, I was very late. I was just tied up. Welcome, Mala ma'am. Thank you so much. If I could help you with anything, just let me know. Yeah, sure, definitely. Actually, we are done, I think, and you joined a little late, right? Right. If it helps anybody, we already have a software working from their company. Mr. Singh and Mrs. Bagale, both of them. The software that they have made for us, it's according to our needs, of course. We have certain typical needs. It is not an easy software because they are trying to juggle their way out with all the peculiar systems that we have according to our kind of business. And so far, things look pretty okay. They look quite set with all that we have requested them. Although it is still very new for us, we are working, trying to get used to it. Anything which is new takes a while. You cannot expect to be having the comfort level within a day. But it does happen over the period of time. It's almost like when you were working only on the books and now you're working on computer. So it takes a little time for the transition from just writing on a piece of paper and then coming on to the computer for typing every data, every follow-up process, whichever is happening inside the factory. So it's the same kind of time that's going to be required, I think, by the time we go on to the software which has been developed according to our needs. But all said and done, what I really would like to recommend this company would be for solely one reason, that they're pretty flexible with the kind of needs that you might have, the kind of questions that you might have which you don't have answers for. Maybe their software building can help you find those answers, make the process following a little more easier and at a single click. Well, not exactly single click, but a few clicks. You could have the process at your hand even when you're traveling, even when you're not in your warehouse, in your premises, in your factory. At least it helps you to keep on toes with all the figures that you might want to have. And the best part is, starting from the day that you have a client till the time your money comes into the bank, till that time, all that can be built into the software. So they can find ways and means to work around your needs and to put into the software all that is required by you to be monitored. Till the time your payments come in the bank or don't come, whichever way it is. So you can have it also monitored. And there could be reminders set for it. There could be checkpoints set for it. You just have to give a trial and see how it goes for you. For us, so far, it's good. We are still very new in this software, but it has been done according to what we had asked for. That's all I can say. Thank you, ma'am. Thank you so much for your lovely and kind words. And really, I appreciate your words and your feedback. And definitely, they're not kind words. They're honest words. I'm not an easy person to handle. You know that. So I'm being honest. I do have to say that it's going to take a little while for me also to understand the system. But at least the system has been done the way I wanted it to be done. Yes. So that's the good part about it. Now I'm just trying to work around it along with my team.
Yeah, of course. Actually, this kind of software becomes the backbone of the business. So it definitely it takes time, because as we have already discussed in the beginning of this session, because we are practicing the same thing from a long time back. So that becomes inner habit. So it takes time to change our habit. जैसे मैंने बीच में भी बोला था कि कई बार क्या होता है कि business owners को जब उनका सिस्टम काम करने लगता है तो उनको टेंशन होती है कि यार मैं तो सुबह काम कर रहा था, आज मुझे काम क्यों नहीं करना पड़ रहा, देयर इज समथिंग रॉन्ग विद द हैपनिंग इन आवर फैक्ट्री और इन आवर बिजनेस. सो पीपल जस्ट हैव दिस काइंड ऑफ फीलिंग आल्सो. सो दिस इज अ साइकिल राइट फॉर द ऑटोमेशन. मिस्टर सिंह, क्या आप बताएंगे कि आप और किन के लिए सॉफ्टवेयर प्लान कर चुके हैं, आप बताए हैं लोगों को? Yes, yes, already we have shown some clients. Actually, we have worked so far for 300 clients, not only for the shoe manufacturers and exporters, but also for the traders, for the service providers, right? We have done something, software so for the Saudi Arabia also, for the European clients also, and for the manufacturing, like RO manufacturing, RO traders, kitchen appliances. We have done a lot of things. In Agra, we have done with three companies, like one is Malamam Company, is just export, and another one is Kalp International, Mr. Chahar is there, and third one is VRD Export. So we have done and we have worked well with them. And we are trying to help them out, and definitely we are looking more association like that, so that we can help them to bring a lot of support, technological support in their system, and reduce the dependency of business owner or any senior employee in the company. So definitely I'll happy to help each and everybody. So anybody wants to say anything or want to ask or any feedback, if anybody else wants to, based on today's session, Mr. Sahil, Mr. Deepak, Mr. Ram Naresh, Mr. Shailendra, Mr. Rajkumar. So anybody wants any feedback or any. Okay, so Mr. Sahil said, no questions, sir. Thank you. Okay, so let's wind up today's session. And very soon, actually, we'll be having another session, most probably in the next month. And we'll keep organizing this kind of education seminars. And I'll be coming with and more case studies and more knowledge transfer things, so that definitely that can help you all to take those things into the business. And you can reduce the dependency of your dependency and your senior member dependency in the business. Thank you so much. Thank you, all of you. Thank you, Mr. Singh. Thank you. Thank you so much. Thank you, all of you. Thank you, Sanyukta. Thank you, ma'am, for your valuable feedback. Thanks. It means a lot for us. Thank you. Take care.